बिल्कुल साथ में चलेंगे। अरे भैया जोर जो पुल मरना होता अरे एक्सपेक्टेड चल रही है। ना हो है क्यों? ब्रो, जोर जो पुल नहीं। भाई कैसा भाई पुलिस? कैसा? कहीं भी मेरे को चलो तो पर नहीं जोर जो पता। पुल नहीं। जोर जो नहीं। लेकिन कोई अगर ऐसा करे तो हम में करे। हाँ भाई, मिलता है, चल इससे बढ़िया बात ही नहीं है। ईमेल तो करेंगे ना, मेल मांगेंगे तो अपने नेट में मेरे में कहाँ पे करेंगे? अरे मतलब पहचान तो निकली एक बार यार। वो मेल में थोड़ी आएंगे, ईमेल में तो नहीं। 4-5 स्क्वाड दिख रही मेरे को, मतलब डुओ, 4 to 5 डिफरेंट डुओस। यहाँ भी अपने पास भी उतरे बंदे। ईएमपी चाहिए, मेरे से ले लो। ले गए अंदर, आ जाओ अंदर। अच्छा तो ये लो ना, मेरे पे हेलमेट नहीं, मेन टेंशन वो है। छत पे चढ़ गया ये, दूसरी बिल्डिंग में है, ग्रीन बिल्डिंग में। जेड एफेक्स। अबे यार, कमर ने अपने हाथ ही लिखा था। हाँ हाँ, नहीं है नहीं है, हीलिंग का कुछ भी नहीं है, बैंडेज भी नहीं, ड्रिंक भी नहीं। अबे कैसे बचा ये? नहीं नहीं नहीं, बंदे यहाँ पे इसके पीछे। अरे घर में चलेगा वाले, Enemies ahead! सामने वाले। कुछ कर उस पे, नहीं हील तो हो गया ना। आ जाओ ना लेफ्ट से, 2 ही लग रहे हैं। कितने का है? ओ भाई अंदर ही रहो।
ये मेरे को लग रहा है बंदा छत पे चढ़ गया। यहाँ से कूदो कूदो कूदो। मैं राइट से आ रहा। रुको। नॉक ब्रोकन पे। दूसरा कहाँ है? तुम हील करो। हीलिंग ही नहीं है इससे भी। वाह, मेरे को लगा इसमें हीलिंग रहेगी। बैंडेज मिली। लो बैंडेज ले लो, आओ। 5 बैंडेज गिराए मैंने स्टेयर्स पे। दिखा तुमको लास्ट कहाँ पे गया वो? या तो घर के पीछे या तो पेड़ पे। आ जाओ, पतंगी वाले देखते हैं। मेरे पे शॉट्स थे ये वाले। पेट्रोल पे चढ़ा लगा है। ग्रीन हाउस। तुमको कुछ नहीं आया होगा यार। ग्रीन छत है ना जिस हाउस की, ब्लू वाला हाउस। हाँ, वहाँ पे बंदा। बैरल चाहिए, बैरल पड़ी यहाँ पे। पुश हो रहा है। बैरल उठा लो यहाँ पे कॉरिडोर पे। हाँ, एमो चाहिए। पीछे एक बंदा भी ना, वो खाएगा साला।
हाँ हाँ Enemies ahead! दोनों बालकनी में थे। नेड मार रहा हूँ मैं। हाँ हेल्थ किट मिली क्या? रखो रखो। कितनी है? मेरे पे एक भी नहीं। चले गेमिंग मॉन्ग के बड़े नोटिफिकेशन आ रहे, कब से नहीं खेला। लॉल रेंडर ला गई है शायद, गंदा वाला। तो मेरी खुद की 300 गई अभी, उतर नहीं पड़ता गाड़ी से। ये कबूतर गायब हो जाता है लेटने से, प्रोन करने से। नहीं, ये अच्छी चीज है। क्राउच करने पर गायब होता है? नहीं। अरे बंदे थे पीछे, लॉल कैंपर्स। पिस्टल चला रहे बुलाने के लिए वापस। मैं ऊपर से देख रहा हूँ। गाड़ी हुआ है। दिखता नहीं। ये वही बंदा है क्या, बच्चा हुआ? हो सकता है। हाँ। कहाँ है पता नहीं। हाँ किसमें? नहीं उसमें तो नहीं। अरे मेरे पास, मेरे पास यहाँ रिच पे। हाँ हाँ हाँ।
वही था, उसी का टीममेट। टीम आउल। एक बूस्टर मारू। हेलो। तुम सोए हो रात को अच्छे से? नाइस। हो रहा उस साइड है। अरे कहीं और ही चला गया स्मोक। चलो। ड्रॉप में वैसे 7 की हमें पड़ी थी बाहर ना, ग्रोजा उठाई होगी मतलब, या एम के होगी। नहीं। तो वैसे भी जोन है, गाड़ी ढूंढ लेंगे। फंस गया वो जम करके। गलत। वही तो। नूब एक्साइट हो गया होगा ना। आ रही है। ब्राउन हाउस के पीछे रुकी। बे कुछ भी कसम से भाई। आराम से मारेंगे इनके तो। ब्राउन हाउस के अंदर एंटर कर रहे हैं वो लोग। विंडो पाएंगे थोड़ी देर में। पिक करो और भून दो होम से। अरे और एक गाड़ी आ गई। अब उनकी फाइट उनसे होगी क्या? पता नहीं रुके कि नहीं रुके उन पे। नहीं रुके शायद। उसी से नॉक किया उसने जीवा को। ये उस टाइम तुम्हारे उसमें बैठा था ना, इसने अभी नॉक किया उसी से। दो डुओ है, एक घर के अंदर एक घर के बाहर। नेड़ वेड़ बरसा दो। नेड़ डाल दो घर के अंदर। तुम जुड़ गए बॉल से। तुम हील करो आराम से। तुम करो ना हील।
ऑल डेड नहीं। ओके अंदर चलो अंदर चलो। नॉक के था हो गया वो। ओ उसको रिवाइव नहीं मिला उस टाइम से। ओ भाई फिर वही तो मैं सोच रहा हूँ, मैंने तो नॉक किया नहीं। हाँ हो सकता है या फिर उस टाइम का तो नॉक नहीं पड़ा था ये। हो सकता है। क्या बात, अच्छा। हाँ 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 उजी वाला नहीं तो फिर वही। लॉल, मेरे को भी ऐसे लगे दोनों मर गए, बाद में वो कूद के नॉक कर गया मेरे को। अरे गाड़ी मिल गई वैसे इनकी लड़ाई की वजह से। चलो जोन चले। 9 अलाइव। कोई नहीं, हिल पे ऑलरेडी बंदे ना। रिच पे रखना पड़ेगा किसी, या फिर स्क्वाड हाउस तो फायदा नहीं आएगा सभी। पता नहीं जोन का। यहीं रुक लो घरों पे या फिर हिल पे रोक लो। हिल से दिख जाएंगे बंदे बंदे बगी बगी। रुक गया। हाँ हाँ आई गेस सो रुका है। रुकना तो चाहिए। आ जाओ फिर, यहाँ रुकना है। कर लेते वेट, बन ही रहा है जोन। जिस तरह से उसने बग्गी राइट को की थी मेरे को लगा रुक गया रिच पे थोड़ा से बंदे। एयर ड्रॉप भी अपने बहुत ही पास है, बहुत ही पास। जोन यही बनना चाहिए आस पास। आगे दो दो एयर ड्रॉप दिख रहे हैं। चलो। अरे हाँ हाँ ले लेते हैं, कोई नहीं। स्मोक है ना सीधा ड्रॉप पे। रिच का कवर भी है। चलो रुक सकते। सेंटर तो हो जाएगा, सैंडविच जाएंगे लग रहा है। घरों पे बंदे, घरों पे बंदे। गाड़ी ओपन में। ऑलमोस्ट 1 HP। हाँ रोक ली, हील करने रुका होगा। दो बंदे। गाड़ी में बैठा, गाड़ी में बैठे वो लोग निकलने के लिए। अब तो चल लो। अभी तो बंदा रुका। एक मेरे मुंह पे ही है। हम्म
नहीं नहीं, पीछे से पीछे से। और अब दे दो। 5 की एमओ है। फोर्टी बाई 50 हो गया अब। कहाँ मारा तुमने? वही रिच वाले को? कौन से आ रहा था? हाँ यार, अभी हम तो फोड़ने वाला भी आया। वो भी अकेला बचा लग रहा है ना। दोनों चलते हैं हम लोग। पेड़ पे ना लेटा हो। अरे ओपी M2 होने वाला था। रिच पे चले आगे वाली। मॉन है ना। अरे एक ही था वो। हम्म। मेरे पे जोन तो है। मैं सोच रहा हूँ मोटे वाले पेड़ पे रहूं। यहाँ रिच भी है। हम्म। जोन जोन ही किस्मत बचा सकता है। ओपी। उसे मारा था तो, बट फटाफट मार के वो कवर में चला गया। मॉली वाली तो कर रहा है। दिख रहा है तुमको कहीं? देख मेरे पे मॉली आई। हम्म। नहीं। विनर विनर चिकन डिनर।